अरे ये क्या हो गया? कहाँ चला गया आप? हेलो गाइस, वेलकम बैक। मेरा नाम है ज़ेड और आप देख रहे हैं ज़ेड वाइट गाइस। आप सबकी दुआओं से हमारा 1.1 के व्यूज़ कंप्लीट हो गए हैं। थैंक यू गाइस फॉर सपोर्ट। ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहना और 10 मिलियन व्यूज़ तक मुझे आप पहुँचाना। गाइस ये देखो हमारे गाड़ी के साथ क्या होगा, क्या हो गया गाइस? आज हम जा रहे थे गाड़ी का कलर चेंज करवाने। मुझे ये कलर अच्छा नहीं लग रहा है। अगर आपको कलर अच्छा लग रहा है तो आप जल्दी से लाइक सब्सक्राइब शेयर लाजमी कर देना। आपके एक लाइक तो और सब्सक्राइब करने से हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है। इससे हमें और इंटरेस्ट बढ़ता है कि हम वीडियो बनाएं। हाय, वो जो दुकान है ना वो गाँव में नहीं है, क्योंकि अभी इसमें फेस्टिवल नहीं जा रहा हूँ अपने शहर। मैं शहर पहुँच गया हूँ और सामने ही एक दुकान है, शॉप है जो आपको